अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से कि मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। यार काफ़ी दिनों से मैंने व्लॉग नहीं डाला, उसकी वजह ये है कि मैं ये सैलाब ज़दगान जो मुल्क में आए हुए हैं थोड़ा सा इन्हीं कामों में पेश था। ज़ाहिर ये काम भी हमें ही करना है, हमें और आपने सबने मिलकर करना है। फिर बाहर से तो आएगा नहीं इन गाँव में, वो भी हमारे भाई हैं जो आज परेशान बैठे हुए हैं। अंदरूनी सिंध में, खैबर पख्तूनख्वा में, पंजाब में या बलूचिस्तान में, कहीं भी हो, सारे हमारे भाई हैं। तो इसी वजह से जो है थोड़ा सा टाइम नहीं मिला। तो आज मैंने शहरयार के साथ तैयारी किया थोड़ा बाहर शहर की तरफ जाने का। सोचा आप लोगों से भी बातचीत हो जाए और शेयर भी करूं और बातें भी करें साथ में। और आप लोग कमेंट्स में बताइएगा आप लोग सब कैसे हैं, खैरियत से हैं, कहाँ अभी सिंध में पानी है या नहीं है, मुझे ये थोड़ा बता दें, मेरे नॉलेज में इजाफा कर दें। क्योंकि अभी जो लास्ट टाइम मैंने सुना है कि नूरियाबाद में भी पानी आया हुआ है सैलाब का। बलूचिस्तान में तो काफ़ी तबाही मचा दी, बोलान की तरफ इधर उधर हर जगह तबाही मचाई हुई है। अल्लाह पाक से दुआ है कि खैर व आफियत हो। चलें जी, चलते हैं, अभी आगे आपसे बात करते रहेंगे। फुल शॉपर